नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर संदीप वर्मा स्वागत करता हूं आपका हमारे इस आयुर्वेद संजीवनी जो चैनल है हमारा, जो आप सबके अच्छी हेल्थ के लिए, अच्छे स्वास्थ्य के लिए हमने चैनल शुरू किया है। इसमें आप कभी भी अपनी किसी भी प्रॉब्लम के लिए आप कुछ घरेलू उपाय या कुछ आयुर्वेद के तरीके से कैसे अपनी प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं, उसका आपको यहाँ डेफिनेटली एक बहुत अच्छा सॉल्यूशन मिलेगा। आज मैं आपको चर्चा करना चाहता हूँ बच्चों की जो बहुत कॉमन प्रॉब्लम है। आप सभी के घरों में छोटे बच्चे हैं और उन्हें बार बार जो है खांसी की प्रॉब्लम हो जाती है, जुकाम हो जाता है, गला चौक हो जाता है, टॉन्सिल की प्रॉब्लम हो जाती है, या फीवर आ जाता है, वायरल फीवर जिसे आप सब डॉक्टर जो है वो बताते हैं। तो उन सब प्रॉब्लम के लिए हम बार बार अपने बच्चों को डॉक्टर्स के पास लेके जाते हैं, पीडियाट्रिशियन के पास लेके जाते हैं और वो उन्हें भाप देते हैं, नेबुलाइजेशन जिसे आप कहते हैं, सुबह शाम या कई बार हर 3 घंटे में आपको लगवाना पड़ता है। बार बार बच्चों को एंटीबायोटिक आपको खिलाने पड़ते हैं। तो वो सब जो है काफी ज्यादा एक पेनफुल रहता है। हर महीने में, हर 15 दिन में आपको जो है बच्चे को कोल्ड हुआ, कफ हुआ, फिर आप डॉक्टर के पास गए, फिर एंटीबायोटिक खाए। तो वो सब चीजें जो है हम आप उन्हें रोक सकते हैं, उन्हें बेटर कर सकते हैं बच्चे की इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करके। क्योंकि नॉर्मली अगर बार बार इन्फेक्शन हो रहा है तो आप ये जरूर माने कि जरूर हमारा जो इम्यून सिस्टम कमजोर हो गया है, जिसके कारण से बच्चा बार बार बीमार हो रहा है। तो उस स्थिति में आप आयुर्वेद आपकी बहुत अच्छी हेल्प कर सकता है। थोड़ा सा आप कारण को समझे कि प्रॉब्लम बार बार क्यों होता है। अलग अलग रीजन होते हैं बच्चों में। नॉर्मली जैसे अब सर्दी का मौसम है, कई बार छोटी सी लापरवाही के कारण से बच्चे को समस्या आ जाती है। सुबह उठते ही बच्चा मान लो नंगे पैर फर्श पे चल रहा है, उससे उसको ठंड लग जाती है। या जो है मान लो उसने पूरे कपड़े नहीं डाले हुए अच्छे से, या कई बार किसी बड़े को घर में कोई इन्फेक्शन है, कोल्ड कफ, उसके साथ बच्चा खेल रहा है तो उनसे प्रॉब्लम आ जाती है। स्कूल गोइंग बच्चों में, स्कूल में कई बार जो है और दूसरे बच्चों को प्रॉब्लम है, उससे ये कोल्ड कफ उनको हो जाता है। कई बार सुबह आपका बच्चा नहा नहा के जैसे ही आया आपके बाथरूम से बाहर और एकदम कपड़े पूरे उसने नहीं डाल रखे, तो उससे उसको कोल्ड की प्रॉब्लम या कफ या गला खराब ये सब हो जाता है। कुछ खाना ऐसा खा लिया, उसके बाद ऊपर से पानी जैसे पी लेते हैं, मान लो कोई ठंडी चीज या आपने खा ली बच्चे ने जो है, या कुछ परांठे खा के ऊपर से पानी पी लिया, कोई नमकीन तला हुआ खाना खा के पानी पी लिया, तो उन सब से भी ये कोल्ड खांसी की प्रॉब्लम जो है वो अक्सर बच्चों में हो जाती है। तो इसके लिए आप अपने घर में आप जो चीजें प्रयोग कर सकते हैं, उसके लिए कुछ बहुत सिंपल सिंपल मेडिसिन है। जैसे मुलेठी का आप पाउडर बना के रखें और उसको जो है आधा आधा 1 चम्मच का तीसरा हिस्सा या चौथा हिस्सा बच्चे की एज के हिसाब से उसे शहद में मिला के दिन में 3 बार अगर आप दें तो उससे भी उसकी खांसी में, गला जो खराब है उसमें उसे आराम मिलेगा। तिल का तेल आप ले सकते हैं, उसको हल्का गर्म करके उसकी छाती पे मालिश कर दीजिए दिन में 2 बार या 1 बार डेली, तो उससे भी उसको आराम मिलेगा बच्चे को। या आप अगर बना पाए तो 3-4 चीजें हैं घर में आप, जैसे मुलेठी आप ले सकते हैं, सौंठ आप ले सकते हैं, तुलसी के पत्ते जो आप ले लीजिए, और वासा, वासा के नाम से एक आपको हर्ब जो है या जड़ी बूटी पंसारी के यहाँ से या जड़ी बूटियों की दुकान से मिल जाती है। इन चारों को मिला के इसका काढ़ा सुबह शाम आप बना लीजिए। थोड़ा थोड़ा मुलेठी, वासा, तुलसी के पत्ते और सौंठ, इन्हें मिला के आप बराबर मात्रा में कूट के रख सकते हैं घर में। तुलसी के पत्तों को सुखा लीजिए और ये काढ़ा आपका बन सकता है। सुबह शाम आप आधा चम्मच काढ़ा 1 कप पानी में उबाल के और उसको जब आधा रह जाए तो छान के और उसे बच्चे को आप पिला दीजिए। 2-2 चम्मच दिन में 2 बार या 1-1 चम्मच दिन में 3 बार। तो उससे उसकी प्रॉब्लम खांसी, जुकाम और जो है बार बार गला खराब होना, ये सब अच्छे से ठीक हो सकता है। आप 2-4 दिन आपको देना है, थोड़ा सा आपको इसमें विश्वास रखना है, क्योंकि आप ये मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से आप जाने कि 90% जो ये प्रॉब्लम आती है, कोल्ड कफ फीवर वगैरह, ये बच्चों में जो होता है अक्सर वायरल होता है। तो कोई ज्यादा टॉक्सिक सिम्टम अगर नहीं है, बहुत हाई फीवर नहीं है, बच्चा ज्यादा रेस्टलेस नहीं है, तो इन दैट कंडीशन आप ये सब उपाय करके बच्चे को अच्छे से उसकी हेल्थ को इम्प्रूव कर सकते हैं। बाकी आप च्यवनप्राश खिलाएं सर्दियों में बच्चे को डेली सुबह शाम, दूध में छुआरे आप डाल के उसे खिला सकते हैं। बहुत कॉमन कॉमन चीजें हैं। मतलब बच्चे को थोड़ा सा जो है आप खाने में जो है जैसे च्यवनप्राश मैंने बताया वो आप सुबह शाम आधा आधा चम्मच आप दें, उससे बच्चे को फायदा रहेगा। हल्दी का दूध बहुत अच्छा इसमें हेल्प करता है। थोड़ी सी हल्दी आप दूध में 1 कप दूध में बना के एक येलो मिल्क के रूप में आप उसे बना के देते हैं, तो उससे भी आपको काफी कोल्ड कफ से बच्चे की प्रॉब्लम जो है वो बची रहे, उससे उससे उसको बचाव रहेगा। तो ये सब छोटे छोटे टिप्स हैं दोस्तों, आप इन्हें अपनाएं, डेफिनेटली आपको हेल्प करेंगे। और हम आपके साथ हमेशा कोशिश करते रहेंगे इसी तरह के और आपको घरेलू होम रेमेडीज जो आपके रूटीन की प्रॉब्लम को में से आपको ठीक कर पाए, बचा पाए। तो इन्हीं शब्दों के साथ आपका बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू वेरी मच। जय हिंद, जय भारत।